अरे सुन, नेक्टर में फोन करके बोल दे अमीषा को बात नहीं कर सकते अभी, कॉल पेशेंट अटेंड कर रहे हैं नए, फोन आ रहा है उनका। नेक्टर पे फोन करके कह दे अमीषा के नाम से कि अभी पेशेंट देख रहे हैं नए, बाद में बात करेंगे। हाँ क्या एक्साइटमेंट नींद शौक इसको हर चीज का है, हर त्योहार का है। गुटखा भी खाता है क्या? अरे नहीं, बोल रहे हर चीज का शौक। एक्साइटमेंट फॉर इवेंट्स और फेस्टिवल्स। बड़ा भाई भी क्या तेरा? हाँ। सब बड़े बड़े हैं घर में, सबसे टिंगर तू ही है। बुरा है यार, है ना? तो तू बड़ा बनना चाहता है? बड़ा तो नहीं बनना चाहता, मतलब अच्छा भाई बनना चाहता हूँ। अच्छा भाई किसका पर है क्या भी नंबर किसी का? मतलब होने वाला है कोई नया भाई? नहीं। किसका भाई बनेगा? मुंबई का भाई बनेगा क्या? इंस्ट्रक्शंस। हाँ क्या? बोल, तू क्या बोल रहा है? किसका भाई बनना चाहता है? अरे नहीं नहीं, किसी का नहीं, किसी का। अब भाई थोड़ी बने, अब तो पति की इच्छा है ना। नहीं, बॉयफ्रेंड। स्कूल कैसा चल रहा है? टीचर टाचर को परेशान करता है? सब बढ़िया है। सब बढ़िया। इधर इधर भी बढ़िया ही है। दोनों तो वही हैं, एक तो 4 दोस्त और 4 भाई। 4 दोस्त नहीं है तो 4 ज़्यादा ही होंगे। काली वाले जाता है? कौन से स्कूल है तेरा? जय दुर्गा। कहाँ है? शंकर नगर। वहीं रहता है? दुर्गा शंकर? नहीं नहीं, शंकर नगर, और स्कूल का नाम जय दुर्गा। याददाश्त याददाश्त मतलब तेरी? हाँ अच्छी है ना, मतलब ज़्यादा अच्छी नहीं है, मतलब अच्छी है फिर भी। कंफ्यूज रहता है तो? सही पकड़े? किसका डायलॉग है? सही पकड़े? सही पकड़े किसका डायलॉग है? वो भी बात आने। मम्मी को पता है? है ना, पता है ना? देख ले किसकी आदत सही है। मम्मी की सही है। बोल। गुस्सा? गुस्सा नॉर्मल, मतलब कम आता है जब, लेकिन जब आता तब ज़्यादा ही आता है। क्या करता है गुस्से में? अकेले में चल जाता है बस, गुस्सा आता तो है इसको कभी कभार, बहुत रेयर में आता है कभी गुस्सा तो। कोई ज्यादा ही तपा देता है जब। तब कुल मिला के तपाने की कहानी चल रही है। हाँ। तवा है कि नहीं? क्या? तपा देते हैं। जिम्मेदारी में सही? जिम्मेदारी वगैरह में सही? हाँ सब बेस्ट है। सर्दी अच्छी लगती है, गर्मी ज़्यादा अच्छी लगती है? क्या? सर्दी अच्छी लगती है, गर्मी अच्छी लगती है? गर्मी अच्छी लगती है ज़्यादा तो, क्योंकि गर्मी में जुकाम नहीं होता ना। पसीना? पसीना आता तो है, ज़्यादा आता है। किसके? मेरे। हथेलियों में आ रहा है क्या पसीना? हाँ। अभी आया, मेरे पास आया था जब अंदर। हाँ अभी आया था, मतलब अब अभी सही है? अभी आ रहा है, अभी आ रहा है। अभी ठीक है? हाँ। अभी सही लगा मैं तेरे को? पसंद आया तेरे को? मैं हाँ आ रहा है पसीना तो है। तेरे को पसंद आया मैं? हम्म। अब तो पसीना जाना चाहिए तो। पता नहीं वो आ रहा है। चला जाएगा थोड़ी देर में, है ना? वाइवा देने जाता है जब आता है पसीना? टीचर नहीं देखा, अरे कौन क्या पूछेगा यार। एग्जाम देने जाता है जब पसीना आ जाता है? नहीं तब तो मतलब टेंशन में आता है ना तो। टेंशन में आता है क्या पसीना? हाँ आता है कि टेंशन में? टेंशन में मैं कभी कभी आता हूँ, मतलब एग्ज़ाम टाइम में नहीं आता, पेरेंट पीटीएम में आता है। और खाने में क्या पसंद है तेरे को? खाने में चटपटा कुछ भी मिल जाए तो। चटपटा या मीठा? मीठा भी सही है, चटपटा भी सही है। सब में हाँ कर देता है तू, है ना? अच्छी आदत यही लगती तेरी मम्मी को कि छोरा मेरा सब में हाँ कर देता है, सब काम कर लेता है, सब में हाँ कर देता है और सबका कहना मान लेता है, यही ना? क्यों सर? जी सर हाँ।
भूख सही है? भूख तो बेशुमार लगती है। ज्यादा है? ज़्यादा तो नहीं है, वो शरीर बनाना ना इसलिए ज़्यादा लगती है। शरीर बनाना है क्या देखो? कहाँ बनाएगा? डोले शोले, सिक्स पैक। उम्र से बनते हैं वो, तो कोई उम्र हुई जब बनते हैं अपने आप। डोले चाहे मत डोले, पढ़ना तो पड़ेगा। बनाने क्यों अच्छे लगते हैं तेरे को, या लोगों को अच्छा लगे इसलिए? लोगों को अच्छा लगे। तेरे को तो पसंद नहीं। हाँ सही है। आलसी है एक नंबर को, तो क्या बनाएगा डोले? बहुत मेहनत चाहिए डोले वोले बनाने के लिए। तो कर लेगा तेरे को लगता है? खाऊंगा पीऊंगा बस थोड़ा बहुत। खाए पियो पेट भरा जाएगा, ये डोला बन जाएगा। डोले की जगह डोला बन जाएगा। और थोड़ा बहुत एक्सरसाइज कर लो, वो तो बन जाएगा ना। आसान है। आसान तो लगता है, खून होता हुआ है पता नहीं, वो पता नहीं। उन्होंने बना लिया है बड़े वालों, एक ने बनाया है। वही इम्प्रेशन बनना है तो उसका ज्यादा बॉडी लड़कियां ज्यादा सेट है। तू सोचता रहता मेरा नंबर कब आएगा है? हाँ एक तो बार सोचेगा, तो बाकी कभी नहीं सोचेगा। और तो बनना तो वही ना, सोचा नहीं तो चल तो वही रहा है। ठीक है, चल रहा है ना थोड़ा बहुत। और दिल टूटने वाली कोई बात तो है नहीं है? दिल तो एक बार टूटा होगा शायद, एक दो बार। देख ली, कंफर्म कर ली, शायद क्यों बोल रहा। हाँ कौन है कम वक्त? ये तो भाई भाई गिरी में टूटा है क्या? लड़की बजी नहीं है, भाई ने दिल तोड़ दिया, कैसे कर दिया? एड थे वो सर, फोन ने दिया ना मेरे को। ओह माय गॉडनेस, खेलने के लिए? तूने सोच लिया अब तो फोन खरीद के रहूंगा। कौन सा भाई? वही बॉडी वाला? नहीं नहीं, वो तो ताई जी का लड़का है, वो मेरा रियल भाई। उसने थोड़ा दिल बातचीत नहीं की थी उससे? कितने पंगे ले लिए तूने? इतने पंगे तो नहीं लेते, वो बात ही कम करता है मुझसे, मैं भी उससे बात नहीं करता इतना। काम के ला जाता है। भाइयों में इतनी कम कैसे दूरी कर ली तूने? वो अपना दोस्त क्या। अपनी दुनिया है उसकी, तो तेरी भी तो। वो काम के लिए आता था, बस अपना मुनाफा देखते हुए, वो बस। ऐसा लगता है तुझे? अच्छा तो नहीं लगता। कितना बड़ा है? 2 साल। देख लेंगे उसको 2 साल बाद। और 2 साल बड़ा हो जाएगा ना तो उससे फिर। हाँ। 2 साल बाद नहीं तो वो तो फिर वो 2 साल पड़ा ही रहेगा ना। ऐसा होता है। याददाश्त हो, याददाश्त यादाश्त सही है ना। है। अभी तो बोल रहा था इतनी भी सही नहीं बोला था, कुछ भी बोलते कि तुम डिसीजन लेने में। हाँ कंफ्यूज है ये। देख ले, रोने में कंफ्यूज है। रोता तो नहीं हूँ, क्यों? आंसू भर आते हैं बस, यहाँ से गिरते नहीं है, इतने नहीं निकल, मतलब भर आती है आंखें बस। तो बस वही तो है, फिर जुकाम हो गई। रास्ता चाहिए ना, ट्रैफिक भरा हुआ। समझ गया? सच्ची में यहाँ से पानी निकलो तो कहीं और से निकलेगा फिर। क्या बात है यार, बस हो गया मेरा काम तो आज सही रहेगा तो। समझदार है वैसे ना, हाँ इमोशनल चीज़ों को समझता है। ये, हाँ ये है इसके साथ। ज़्यादा इमोशनल है थोड़ा। इमोशनल ज़्यादा है ये। जैसे वो बच्चे इसका मजाक भी बनाने का उनका काम भी कर देता है, ये उनका कहना मान लेता है। वो चाहे इसको करेंगे, इसको मोबाइल देंगे नहीं दें, भैया को दे दो पहले। भाई के लिए बस, दोस्तों के लिए नहीं। मिट्टी खाता था ना बचपन। हाँ हाँ चूना मिट्टी सब खाया भाई। कुछ भी नहीं लिखा मैंने तो सेव ना होता। अच्छा एक बात और बता, ये जो सिस्टम होता है, विच सिस्टम, सॉरी मैं ही भूल गया, मैं थोड़ा बुढ़ा हो गया हूँ समय से।
चलने फिरने का टाइमिंग वगैरह सही था इसका बचपन में? हाँ बिल्कुल सही टाइम पे टाइम से चला बैठना, टाइम से है। उठना, हाँ मतलब वॉकिंग, दांतिंग, हाँ दांत सब कुछ वांत, टाइम सब से आया, थोड़ा- ऐसे कोई लेट लतीफ नहीं आया कुछ भी चीज। ये क्या हो रहा है? नाखून है तो भाई का? नहीं नहीं, तो दोस्त का। पंगा कर लिया? हाथा पे पिट गया? कितने मारा? एक ही था। अब क्या करना है? अब तो छोड़ दो सर, अब ट्यूशन वाले सर ने मामला ले लिया अपने हाथ में। हैं? कोचिंग वाले सर ने अपना वो मामला हाथ में ले लिया। वरना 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 तो दोस्त थे मेरे भी पीछे। चाहिए थे सपोर्ट में, बोल रहे थे ले लेंगे बदला। हम्म। ठीक है तो मौका आने दे। क्यों डरता है क्या? डरता तो है, ज़्यादा लग जाएगी, ज़्यादा हो जाएगा। ज़्यादा तो कहीं की लगेगी। वो सर से डरते हो ना, उनका था ट्यूशन वाले सर से। क्यों मारा उसने तेरे को? मैंने मारा था उसको पहले। गुस्से ला तू? हल्का सा वो, उसने गाली बकी थी तो उस वजह से हाथ उठ गया। गाली बतना मेरे को, जरा हाथ उठता है। नहीं नहीं स्प्रिंग है क्या गाली? हाथ उठ गया? नहीं। आ गया गुस्सा तेरे को? काफ़ी सालों से चल रहा है, महीनों से, है ना? धीरे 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 कर दिया तेरे को उसने तैयार, और आतंकवादी बना दिया, गाली बक बक के, है ना? चलो उम्मीद करता हूँ तो जल्दी से हो जाएगा, बाकी तो ईश्वर और मम्मी पापा का आशीर्वाद। कुछ बोलना है तो बोल दे। देख ही नहीं रहा हूँ। क्यों, हिंदू है क्या? कट्टर? कट्टर तो नहीं कह सकते। क्यों, कट्टर में क्या दिक्कत है? कट्टर अच्छा नहीं लगता कोई भी, किसी चीज़ में कट्टर अच्छा नहीं लगता मेरे को। हाथ मिला दीजिए। बहुत सुंदर बात है। किसी भी चीज में कट्टर नहीं होना चाहिए, है ना? पसंद नहीं किसी चीज में। पीका चाइल्डहुड। और कहानी में कुछ ट्विस्ट है? और तो कुछ ही नहीं है। बाय फ्रेंड्स एंड ब्रदर्स एल्डर्स। कोई है दिल का दोस्त? दिल का दोस्त तो कोई नहीं है अभी तो लड़की आएगी तेरी जिंदगी में। दिक्कत है क्या उससे? दिक्कत तो कुछ ही नहीं है इतनी तो। इतनी तो नहीं लड़की में जरूरत है ना? अच्छा ये जुकाम होने का क्या कारण है? डस्ट वस्ट क्या, मतलब किससे होती है तेरे को जुकाम? डस्ट से होते कभी कभी, मतलब जब मैं बोलूंगा यही बोलेगा कि तू? नहीं। तो दुनिया में 50 करोड़ चीजें, डस्ट मैं बोल रहा हूँ, तू भी डस्ट बोल रहा है। अरे कभी कभी डस्ट से वो छींक भी आती है। कैसे पता तेरे को? डस्ट में होता है ना कभी दिवाली की सफाई वगैरह में। तूने बोला नहीं ना, मैं बोल रहा हूँ, जब बोल रहा तो मैं कैसे लिखूंगा इसको? दिवाली की सफाई में गर्मी होती है, सर्दी होती है? हाँ सर्दी होती है दिवाली की सफाई। सर्दी तो मैंने तो कभी जैकेट पहन के सफाई नहीं की अब तक की दिवाली। अरे मतलब वो रेनी सीजन होता है ना। फिर वही रहने सीजन। रेनी सीजन होता है उस टाइम पे, दिवाली के टाइम पे। दिवाली अक्टूबर में आता है तो अक्टूबर में तो अक्टूबर में तो बारिश होती है बहुत तेज। बर्फ भी पड़ती है हल्की हल्की, मतलब पागल लड़की। सर्दी। शुरुआत होती है सर्दी की, लेकिन होती नहीं है सर्दी। चलो और बोल इसके अलावा। इसके अलावा तो ये भी तेरे दोस्त ने चाकू मारा गया हाथ पे? नहीं नहीं, ये तो प्रेस चली गई थी प्रेस से लग गया था। इस्त्री करते वक्त। दूर रहे एक्सपीरियंस। और वो और तो कुछ ही नहीं। बस यही डस्ट, उसके लिए पूछ रहा था कहाँ खो जाते तो। अब मैं लड़की की बात में लड़की में खो गए। डस्ट के अलावा क्या चीज़ है जिससे होती है? सर ये इतना बड़ा भी एक चीज है, पॉइंट बात कि ये अब इतना बड़ा हो गया, ये 13-14 साल का हो गया, ये खिलौनों से भी खेलता है। अरे यार हाँ क्या हो गया? तो खोल ले। नहीं चीज बतानी चीज, अब ये इतनी डीपली पूछ रहे हैं तो मैंने बता दिया ना इनको।
जैसे सर मन लग जाता है ना। हाँ लगा जैसे थोड़ा छोटा था तो जैसे पहली बार बाहुबली देखी तो बाहुबली पिक्चर बना रहा है, केजीएफ देखी तो केजीएफ बना रहा है खिलौनों से। ब्लॉक्स बनाने वाले खिलौने हैं इसके पास में, उनसे खेलता ही अभी भी खेलता ही है। पजल गेम है वो, हाँ पजल है इसके। पजल गेम। और क्या पसंद है? वो पढ़ाई में मैथ अच्छे लगते हैं मेरे को, कैलकुलेशन हर जगह करते रहता हूँ। हाँ ये दिन भर कैलकुलेटर हाथ में रखता है और हमेशा दिन भर एक ही बात होती, बिजनेस की बात करता था। अपन ये खरीद लेंगे, अपन इतने बेच देंगे तो अपन इतने कमा लेंगे, बस। बिजनेस। अपनी दादी से भी यही बात करता था, माँ अपन ये काम इतनी गरीबी है क्या घर में? नहीं तो बिजनेस मैन बनना है इसको। बहुत गरीबी है घर में। बजट वो आइडियल शो में दिखाते हैं, इंडियन आइडल में, बहुत गरीब शो और रिक्शा चला रहे पापा, अच्छा गाना है। वैसे मिडिल क्लास है मैं तो। मिडिल क्लास समझता है क्लास का मतलब। पढ़ाई में मैथ पसंद है, बिजनेस करना चाहता हूँ। बिजनेस क्यों करना चाहता है? एक बात बिजनेस में पैसा होता है ना। और ऐसा तो है ना यार। तारक मेहता में तो जेठालाल है ना, वो तो बिजनेस करता, पैसे कमाता। अच्छा, पैसे की नीड है फिर? हम वो पैसे की नीड किसको नहीं होगी। नहीं पता तेरे को क्या करना है यार पैसे का 14 साल की उम्र में? आईफोन दिएंगे, कार वार खरीद देंगे, रॉयल्स। अच्छा, और इस उम्र में आईफोन खरीदेगा, रोल्स रॉयस खरीदेगा तो छापा नहीं पड़ जाएगा पापा का? अरे नहीं, बड़ा होके 21 मतलब 18 साल के बाद। बड़ा होना। बिस्तर में पेशाब करता था ना बचपन में? हाँ कभी कभी। तू तो कभी कभी बोलेगा ना, कुछ शादी थोड़ी करवा रहा हूँ तेरी, सच सच बोल दे। 3-4 साल, हाँ 4-1 साल से पहले छोड़ दिया इसने। अभी 4-5 साल पहले? हाँ 10 साल की उम्र में छोड़ दिया? हाँ कभी कभार करता था पहले, हाँ, बहुत धीरे-धीरे छोटा कम होता था। हाँ, गया। धीरे-धीरे कम होता गया मतलब। अब 10 मतलब 5-1 साल से तो बिल्कुल बंद कर दिया इसने। बहुत मुबारक, बिस्तर सूखे। ठीक हो जाएगा, सब चिंता मत कर, सब सही हो जाएगा। ये सब नाखून वाखून के निशान, अब नए नाखून खरीदेंगे लंबे वाले नेल पॉलिश। ठीक है, ले जाओ, सब में मजा आ जाएगा। और कोई सवाल बताओ, कुछ पूछना है? बस यही इसके जुकाम का ही सर सबसे मेन बस यही। आपको कुछ पूछना है क्या ट्रीटमेंट के बारे में? मेरा तो हो गया, कैसे होगा क्या कोई हाँ, सवाल कैसे है? होगा इसका ट्रीटमेंट? आपके पास है क्या ये सवाल, या कह के भेजा है लोगों ने, समझा के? नहीं किसी ने कुछ समझा नहीं। कोई भी बीमारी, किसी भी बैक्टीरिया, वायरस, कीटाणु, जीवाणु